चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को ठंडा मीट दिखाने वाले हैं। आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। कैसे होते हैं ठंडा मीट कुछ ही देर में आप लोगों को दिखाने वाला है। ये ट्रक गाड़ी में लगा हुआ लिफ्ट है। लिफ्ट के द्वारा अनलोड किया जाएगा। ये देखिए, पकड़ लिया बूम। बूम से पकड़कर ये ठंडा मीट ट्रैक्टर में लोड करने वाला है। और आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखें। और ये थोड़ा रिक्सी होता है। ये थोड़ा मिस्टेक होने के बाद नुकसान भी हो सकता है। और आप लोग देखिए, ये ट्रैक्टर लग गया और ट्रैक्टर में लोड करने वाला है। देखिए, धीरे धीरे करके डाउन कर रहा है। ये आप लोग देख सकते हैं, अभी कुछ ही देर में ट्रैक्टर में लोड करने वाला है। ये देखिए, धीरे धीरे करके डाउन कर रहा है। और ये देखिए, क्योंकि ये बहुत थोड़ा रिक्सी काम होता है, थोड़ा सा मिस्टेक होने के बाद डैमेज हो जाता है ये तुरंत। और ये देखिए, बूम रिटर्न ले लिया। और अभी दूसरा भी लोड करने वाला है। आप लोग इस वीडियो में बने रहें और लाइक सब्सक्राइब करते रहें। ऐसा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को जल्द ही मिलेगा। और ये देखिए, बूम कितना हाइट ले लिया। और ये पूरा सिस्टम इसका हाइड्रोलिक सिस्टम है। और ये देखिए, अभी दूसरा भी लेने वाला है। और ये देखिए, कितना क्लीन वीडियो दिख रहा है। और ये आप देख सकते हैं, ये देखिए। और बस ये देखिए, ये हमारे मुंशी जी है, मिस्टर पालराज। और मुंशी जी कितना खुश हो रहे हैं। और ये देख सकते हैं आप, दूसरे को पकड़ रहा है, कोशिश कर रहा है पकड़ने को, पकड़ में नहीं आ रहा है। ये देखिए, सेटिंग करने के बाद ही पकड़ में आएगा ये, क्योंकि थोड़ा रिक्सी ज़्यादा है इसमें। और ये देखिए, पकड़ लिया। ये दूसरा भी लोड करने वाला है। और आप लोग देखिए, ये कितना सारा हाइट ले लिया। ये देखिए, बूम कैसे रनिंग होता है। ये सेटिंग के हिसाब से ट्रैक्टर में लोड करना पड़ता है। ये जल्दबाजी नहीं कर सकते हैं, नहीं तो थोड़ा डर रहता है मिस्टेक का। और ये देखिए, ये ट्रैक्टर ड्राइवर है, ये लड़का गुरुदेव। और ये देखिए, दूसरा भी लोड कर रहा है। और आप देख सकते हैं, ये बस आज के दिन इतना ही। बस बाय बाय दोस्तों।